हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक बाय प्रीति में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके भी फोन की स्पीकर की आवाज़ बहुत कम आ रही है, आपको बिल्कुल भी सुनाई नहीं देता अपने फोन की आवाज़, तो आप कैसे ठीक करोगे। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को फुल वॉच करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा और साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचे। और लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक हमें आगे कंटेंट बनाने के लिए काफ़ी मोटिवेट करता है। क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। प्लीज़ लाइक करके शेयर कर देना वीडियो को। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। यहाँ पे जैसे ही आप अपना सेटिंग ओपन करोगे फ़ोन का, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन शो होगा, वाइब्रेशन या हो सकता है साउंड। किसी किसी के फ़ोन में साउंड एंड वाइब्रेशन के नाम से ये ऑप्शन होगा, लेकिन हमारे फ़ोन में यहाँ साउंड का ही ऑप्शन है। तो आपको कुल मिलाकर साउंड वाले ऑप्शन पर यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे दोस्तों, यहाँ पे आपको इस तरह से ऑप्शन शो होंगे। दोस्तों आपको यहाँ पे इन ऑप्शन से कोई मतलब नहीं है, लेकिन ये ऑप्शन जो है यहाँ पर मीडिया वॉल्यूम, कॉल वॉल्यूम, रिंगटोन एंड नोटिफिकेशन वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम, अगर है इन सब का ऑप्शन आपने इस तरह से इस तरह पे नीचे एकदम सेलेक्ट किया है, तो आपको इसको इस तरह से फुल खींच कर यहाँ पर इस तरह से सेट कर देना। इससे होगा क्या दोस्तों, मान लीजिए आप बाई चांस इन ऑप्शन को यहाँ से कम कर देते हैं, इसी की वजह से आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, यहाँ पे आपको इन सभी ऑप्शनों को यहाँ पे इस तरह से पूरा लॉन्ग खींच के यहाँ तक कर देना है। इससे आपके फ़ोन में जो आवाज़ कम आती है, आपके फ़ोन की स्पीकर, वो आपको क्लियर आवाज़ सुनाई देने लगा। इन सभी ऑप्शनों को आपको इस तरह से यहाँ से पूरा खींच करके यहाँ पे आपको पूरा फुल कर देना। यहाँ पे हम नहीं कर रहे हैं क्योंकि वीडियो में क्लियर आवाज़ नहीं सुनाई देगा, यहाँ पे शोर हो जाएगा, इसलिए हम यहाँ पे नहीं बता रहे हैं आपको करके। तो आपको कुल मिलाकर इन ऑप्शनों को यहाँ से खींच कर फुल यहाँ से खींच कर यहाँ तक कर देना है। इससे आपके फ़ोन में आवाज़ अगर इन ऑप्शन की वजह से कम आ रही होंगी, तो यहाँ से क्लियर आने लगी। उसके बाद यहाँ पे आपको एक डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको कुछ तरह के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। इसके अंदर आपने अगर कुछ ऑप्शनों को ऑन करके रखा है, तो आपको यहाँ से उसको ऑफ कर देना है उन ऑप्शनों के, क्योंकि उसकी वजह से आपके फ़ोन में जो कॉल आते हैं उसको आपको सुनाई नहीं देता। आपके फ़ोन में कॉल्स आते हैं, उस बात करते समय उसकी आवाज़ नहीं सुनाई देता। तो इसको आपको डू नॉट डिस्टर्ब वाले ऑप्शन को ऑफ करके रखना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है दोस्तों। यहाँ से आपको यहाँ से एक बार चेक कर लेना चाहिए कि आपका जो यहाँ पे नोटिफिकेशन वाला, मतलब आपने अपने फ़ोन के डायलर पैड में यहाँ से आना है। आपको यहाँ पे आपको चेक करना है दोस्तों कि आपने यहाँ पर साइलेंट मोड पे तो नहीं करके रखा है अपने फ़ोन को। यहाँ पर इस तरह से अगर आपने अपने फ़ोन को इस तरह से साइलेंट में बाय चांस कर दिए हैं, आपको पता नहीं है, तो आपको एक बार यहाँ से चेक कर लेना चाहिए। अगर इस तरह से होगा तो यहाँ पे ठीक है, आपका फ़ोन यहाँ साइलेंट में नहीं। अगर इस तरह से होगा तो वाइब्रेट में है, मतलब कंपन में है। अगर इस तरह से है तो आपका फ़ोन पूरी तरह से यहाँ पे साइलेंट में है। तो इसको आपको यहाँ से हटा देना चाहिए, क्योंकि इस तरह से रहेगा तो आपका फ़ोन यहाँ से एकदम साइलेंट में नहीं होगा। तो आपको इस तरह से रखना है, जिससे आपके फ़ोन की जो यहाँ पर क्लियर आवाज़ सुनाई दे, आपको कॉल आए तो सुनाई दे। अगर इन सब से कोई फ़ायदा नहीं होता है, आपका फ़ोन का फिर भी आवाज़ क्लियर नहीं आ रहा है, हो सकता है आपके फ़ोन की स्पीकर में कुछ गड़बड़ी हो, तो एक बार अपने फ़ोन को ले जाकर अपने सर्विस सेंटर पे दिखा देना चाहिए कि आपका फ़ोन के जो स्पीकर है वो किस तरह से मतलब वर्क कर रहा है, कि आवाज़ क्लियर नहीं आ रहा है। कहीं आपके फ़ोन की स्पीकर फट तो नहीं गई है, कहीं आपके फ़ोन की स्पीकर में कोई डस्ट धूल वगैरह तो नहीं चली गई, जिसकी वजह से आवाज़ नहीं सुनाई देता। तो आपको एक बार ज़रूर से अपने फ़ोन को सर्विस सेंटर पे ले जाकर दिखा देना चाहिए। सर्विसमैन आपसे कम ही चार्ज में यहाँ पे स्पीकर लगा देगा और आपका फ़ोन एकदम न्यू हो जाएगा। तो दोस्तों आई होप हमारी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर कमेंट करना। मिलते हैं इसी और वीडियो के साथ अगले टॉपिक पर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।